हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रहा हूँ पनीर टिक्का। तो इसलिए हमें ये सब इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो पहले मैंने इधर लिया हूँ पनीर इस साइज का, प्याज, कैप्सिकम, अदरक लहसुन का पेस्ट, बेसन, यह है कश्मीरी चिली पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, कस्तूरी मेथी, जीरा पाउडर, गरम मसाला, ब्लैक पेपर पाउडर, दही, सरसों का तेल, लेमन जूस, बेसन। तो इसलिए और ये चाट मसाला। तो सबसे पहले हम इधर दही लेंगे, इसमें से 4 नहीं तो 5 चम्मच दही ले जाएंगे। पाँच चम्मच दही लेके उसके बाद इधर लिया हूँ गरम मसाला 1 चम्मच के, उसको हम इधर डाल देंगे। ब्लैक पेपर का लिया हूँ आधा चम्मच, कश्मीरी चिली पाउडर लिया हूँ, स्वाद के अनुसार ले जाएंगे। लिया हूँ जीरा पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, लेमन जूस लिया हूँ। अगर दही ज़्यादा खट्टा ना हो तो लेमन जूस थोड़ा इस्तेमाल करेंगे। अभी कस्तूरी मेथी को हाथ से ऐसे करके मसल के उसमें डालना। फिर उसके बाद 1 चम्मच बेसन लूँगा, 2 चम्मच बेसन लूँगा। उसके बाद अदरक लहसुन का पेस्ट लूँगा। इसके बाद सरसों का तेल को थोड़ा गरम करके लाके फिर डालना है। तो अभी हम सरसों का तेल को थोड़ा गरम करके ले आएंगे, इधर डाल लेंगे, क्योंकि सरसों का तेल तंदूरी के लिए बहुत अच्छा होता है, अच्छा स्मेल आता है। इसमें डालने के बाद हाथ से नहीं घुमाना है, चम्मच से इसको मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करना है। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिए। फिर उसके बाद हम ये सारा पनीर को इसके साथ मिलाना है।
अभी सारा पनीर को अच्छे से मिलाने के बाद तो अभी हम सारा पनीर को इसके साथ मिक्स कर दिए हैं। तो अभी हम इसको मैरिनेट करने के लिए 10 से 20 मिनट तक रखेंगे। तो अभी 10 मिनट आसपास 10-15 मिनट के आसपास हो गया है। तो अभी हम इस तरह के स्टिक में पनीर पे प्याज और कैप्सिकम डालेंगे। तो देखिए कैसे डालेंगे। पहले हम ले लेंगे स्टिक, उसमें एक पनीर को ऐसे डाल देंगे। उसके बाद ये मैरिनेट होने वाला पनीर को प्याज को डालने के बाद उस पनीर को डाल देंगे। उसके बाद कैप्सिकम को भी डाल देंगे। फिर डालने के बाद फिर हम देंगे साइड पे। फिर हम सारा का सारा को कर लेंगे। तो अभी हम ये सारा को रेडी कर लिए हैं। अभी जाके इसको नॉन स्टिक पैन में फ्राई करना है। तो अभी हम नॉन स्टिक पैन में इधर फ्राई करने के लिए रख दिए हैं। इसको फ्राई करेंगे अभी थोड़ा। ये जैसे ज़्यादा नहीं पड़ेगा इसलिए तो बीच में तो इसमें हम थोड़ा बटर डाल देंगे। तो अभी हम टावल से नॉन स्टिक टावल में सारा फ्राई कर लिए। तो अभी हम इसको निकाल के सर्व कर, अभी रेडी हो गए।